औरत को पर्दे के पीछे किसी लड़की का पैर दिखाई देता है। वो उसे पकड़ने जा ही रही थी, तभी सास उसको रोक लेती है और समझाने लगती है। तभी उसका पति घर पहुंचता है। उसे देखते ही औरत को एक जोरदार थप्पड़ जड़ देती है। आदमी को कुछ समझ नहीं आता है। औरत से थप्पड़ का कारण पूछने लगता है। औरत बोलती है, तुम ज्यादा भोले मत बनो। कमरे में जो लड़की है वो कौन है? आदमी बोलता है, कौन सी लड़की? मैं किसी लड़की के बारे में नहीं जानता। मैं तो बाजार से सामान लाने गया था। आदमी बचने के लिए अपनी माँ के पास चला जाता है। औरत आदमी का कान पकड़ लेती है, लड़की के बारे में पूछने लगती है। आगे जो हुआ उसे देखकर आप चौंक जाएंगे, पर उससे पहले वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर ले। औरत जैसे ही पर्दा हटाती है, देखती है कि वहाँ पर उसकी बहन है।